ये एक बिना पंखों वाला पक्षी है, पर इसका सपना आसमान में ऊंचा उड़ना है, इसलिए ये हमेशा उड़ने की कोशिश करता रहता है। और एक दिन वो एक रस्सी को खींचकर पेड़ में बांध देता है और फिर पहाड़ के नीचे जाकर हथौड़े से कीलों को अच्छे तरीके से लगा देता है। पूरे दिन मेहनत करने के बाद वो फाइनली पेड़ों को पहाड़ के नीचे उल्टा लटका देता है। और जब वो ऊपर आकर वापस नीचे देखता है तो वहाँ बहुत सारे उल्टे पेड़ लटके हुए थे, जिन्हें देखकर वो एकदम खुश हो जाता है। और फिर वो एक हेलमेट को पहनकर पहाड़ से नीचे कूद जाता है, जिससे उसे दूसरे पंछियों के जैसे उड़ने का एहसास होता है। और फिर वो अपने छोटे छोटे हाथों को निकाल कर उड़ने का मजा लेता है, क्योंकि उसने अपनी पूरी जिंदगी इस पल का इंतजार किया था, जो अब फाइनली पूरा हो चुका है। तभी वो बिना पंख का पंछी गायब हो जाता है और उसने अपनी जिंदगी का सपना पूरा